नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। तो आप देख सकते हैं मेरे पास एक होम थिएटर आया बनने के लिए। तो किस तरह साउंड निकल रहा है, तो चलिए जानेंगे इसको कैसे ठीक किया जाता है। तो सबसे पहले इसको करते हैं ओपन, इसको लाइन काटते हैं, फिर इसको करते हैं ओपन। तो चलिए फटाफट से ओपन कर लेते हैं। आपका भी होम थिएटर में फटा आवाज़ आ रहा है तो इस तरह से ठीक करें। अब इसको स्क्रू खोलेंगे। तो चलिए हमने सभी नट को ओपन कर लिए, अब इसको खोलते हैं। देख सकते हैं ओपन कर लिए हैं बिल्कुल अच्छी तरीके से। तो आप देख सकते हैं खुद ही क्या हालत हुआ है इसका। कैपेसिटर फट के अपने आप निकल गया है, मंदिर बन गया अपने आप। ये देखिए, ये है उसका ढांचा, यही ख़त्म। इसी को चेंज करना पड़ेगा। आप देख सकते हैं कितने में फूक है। तो चलिए इसको चेंज करेंगे। फिर इधर देख सकते हैं, इधर और एक चल गया है इधर, इसको भी चेंज करना है। चलिए इसको और दोनों को चेंज करना पड़ेगा। तो चलिए चेंज करते हैं। यहाँ पे नंबर है, आप देख सकते हैं 25 वोल्ट 470 UF। ये कितना का है उसको देखेंगे। इसका तो सब जल गया है, कुछ बच भी नहीं किया इसका। चलिए इसको लगा लेते हैं, किसने MFD का, इसको भी पता करके लगा लेते हैं। इसको लगाएंगे, फिर देखेंगे मेरा होम थिएटर सही हुआ या नहीं। तो जुड़े रहिए मेरे वीडियो में अंत तक, ताकि आपको सही नॉलेज मिल सके। चलिए इसको हटा लिए हैं, फिर इसको हटा लेते हैं, इसको हटा लेते हैं, फिर लगाएंगे न्यू। जितना का लगा हुआ था उतना लगाएंगे न्यू। तो आप देख सकते हैं मेरे पास दूसरे एम्पलीफायर से खोला हुआ है, सेम प्रोसेस है इसमें भी, उतना ही का है 25 वोल्ट। ये दूसरे एम्पलीफायर से खोला हुआ है। चलिए इसको लगाते हैं, फिर इसको लगाएंगे छोटा कैपेसिटर। पहले बड़ा अलग लगा लेते हैं, इसको कर लेते हैं ओपन। उसके बाद इसको लगाएंगे, उसके बाद देखेंगे मेरा ट्रांजिस्टर ठीक हुआ या नहीं, एम्पलीफायर। तो मेरे वीडियो में जुड़े रहिए। आप देख सकते हैं हमने अच्छे से लगा लिए हैं। दूसरा कैपेसिटर सेम ही नंबर का। ये है पहले वाला, ये है अभी बाद के लगाए हैं। देख सकते हैं ये है अभी लगाए हैं वो। चलिए लाइन दे के देखते हैं मेरा ठीक हुआ या नहीं। तो चलिए लाइन दे लेते हैं फटाफट से। आप देख सकते हैं मेरा लाइन आ गया है ब्लूटूथ में। अब इसको बजाते हैं। आप देख सकते हैं मेरा अच्छे से वर्क करने लगा। तो इसी तरह आप भी देख के लगा सकते हैं और ठीक कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जुड़े इसी तरह सपोर्ट कीजिए, लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि मैं इसी तरह का और भी सारा वीडियो लाता रहूँगा आप लोग के बीच।